अज असी अपने दर्शकों के रूबरू विश्व प्रसिद्ध सिख विद्वान सिखी सेवा के खेत्र में सेवा निभा रहे सरदार ज्ञान सिंह जी संधू नूं रूबरू अपने दर्शकों के सामने पेश कर रहे हैं। सरदार ज्ञान सिंह संधू एक आदर्शक शख्सियत के मालिक सिखी के प्रचार और प्रसार लई कैनेडा की ब्रिटिश कोलंबिया स्टेट विच सरी तो यतनशील हैं ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਆਫ ਗਲੋਬਲ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਸਰੂਪ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਸਾਗਿਆਨ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀ ਵੀ ਦੇ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਜਿਉਂ ਐਂ ਕਹਿ ਕੇ ਫਤਿਹ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜੀ ਸਰਦਾਰ ਗਿਆਨ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਣ ਦੀ ਖੇਚਲ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਉਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੁੱਖ ਆਸ਼ੇ ਕੀ ਹਨ ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਰਾਹੀਂ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੋਗੇ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਆਫ ਗਲੋਬਲ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਇੱਕ ਵਿਦਿਅਕ ਅਦਾਰਾ ਹੈ ਜੋ ਗੈਰ ਮੁਨਾਫਾ ਅਦਾਰਾ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਅਸੀਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਇਹਦੀ ਅਪਰੂਵਲ ਵਾਸਤੇ 3 ਪੜਾਅ ਸਾਨੂੰ ਤੈਅ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਪਹਿਲੇ ਪੜਾਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਅਤੇ ਡਿਪਲੋਮਾ ਦੇ ਕੋਰਸਿਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਦੂਸਰੇ ਪੜਾਅ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅੰਡਰ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਡਿਗਰੀਜ਼ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਣਗੇ, ਭਾਵ ਕਿ BA, BSc, BCOM ਵਗੈਰਾ ਦੇ। ਅਤੇ ਤੀਸਰੇ ਪੜਾਅ ਵਿੱਚ ਫੁੱਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਸਟੇਟਸ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤਿੰਨੋਂ ਹੀ ਪੜਾਅ ਸਮਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੰਗਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਡਾ ਪਹਿਲਾ ਪੜਾਅ ਆਲਰੇਡੀ ਤੈਅ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਔਰ ਕਲਾਸਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਮੁੱਖ ਉਦੇਸ਼ ਸਾਡਾ ਇਸ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਨੂੰ ਸਥਾਪਿਤ ਕਰਨ ਦਾ ਸੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਫਿਲਾਸਫੀ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਫੈਲਾਉਣਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਧੁਰੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਮੁੱਖ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਵੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਦਾ। ਉਹਦੇ ਉਸ ਦੇ ਸਹਾਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇਸ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਨੂੰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਵਾਇਆ ਜੀ। ਇਹ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਚੋਣ ਕਰੋਗੇ ਉਹ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ 'ਚੋਂ ਵੀ ਹੋਣਗੇ? ਨਹੀਂ, ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਸਾਡੇ ਕੋਰਸਿਸ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਕੋਰਸਿਸ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਈਵਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਵੀ ਕੁਝ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਯੂਰਪ 'ਚੋਂ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੈਨੇਡਾ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਕੋਰਸਿਸ ਤਾਂ ਹੋਣੇ ਨੇ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਔਨਲਾਈਨ ਕੋਰਸਿਸ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਅਜੇ। ਸੋ ਔਨਲਾਈਨ ਕੋਰਸਿਸ ਦਾ ਇੱਕ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਫਾਇਦਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਬੈਠਾ ਘਰ ਬੱਚਾ ਘਰ ਬੈਠਾ ਵੀ ਉਹ ਕੋਰਸ ਲੈ ਸਕਦਾ। ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਵਿੱਦਿਆ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਤੋਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦਾ ਦਰਜਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਅਫੀਲੀਏਟ ਕਰੋਗੇ? ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡੀਆਂ ਡਿਸਕਸ਼ਨਸ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ ਜੀ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਸਾਈਮਨ ਫਰੇਜ਼ਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਹੋਰਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ 7 MOU ਸਾਈਨ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਵਾਸਤੇ। ਇੱਕ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਨਾਲ ਅਸੀਂ MOU ਸਾਈਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਭਾਵ ਕਿ ਸੰਧੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਲਈ ਮਿਲ ਕੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਰਸਿਸ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਕਰੂਕੁਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਰਸਿਸ ਜੇ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਰਸਿਸ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਇੱਥੇ ਡਿਗਰੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਸਕੋਗੇ। MOU ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਹੜੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਨਾਲ ਔਰ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨਾਲ? ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ MOU ਜਿਹੜੇ ਜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੁਝ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਨੇ, ਭਾਵ ਕਰਨ ਗੁਰੂ ਕਾਂਸ਼ੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨਾਲ ਹੈ, ਦੇਸ਼ ਭਗਤ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨਾਲ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ GNA ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਰਲਡ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਰਲ ਕੇ ਕੀਤਾ ਜੀ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਦੂਸਰਾ ਬੰਗਲੌਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਸੰਧੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ ਅਹਿਮਦਾਬਾਦ ਤੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ। ਕੈਨੇਡਾ ਅਤੇ ਅਮੈਰੀਕਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਨਤਾ ਮਿਲੀ ਹੈ? ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡਾ ਰਿਸਰਚ ਖੋਜ ਖੇਤਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਸੀਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਫ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਭਵਿੱਖ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਹਨ? 2 ਸਾਲ ਦੇ ਡਿਪਲੋਮੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਉਹ ਡਿਪਲੋਮਿਆਂ ਰਾਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਵਿੱਦਿਅਕ ਅਦਾਰੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਲੈਵਲ ਦੇ ਕੋਰਸਿਸ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਲੈਂਦੇ ਹੋ। ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਦੇ ਕੋਰਸਿਸ ਦੇ ਗਾਂ ਰੈਕਗਨੀਸ਼ਨਸ ਵਾਸਤੇ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਸਾਡਾ ਸਿਸਟਮ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਰਸ ਸਾਡਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ
तो उदाहरण वजो तुम पहले दो साल यूनिवर्सिटी के कोर्स साढ़े को लेने हो, तीसरे साल तुम दाखला लेना चाहते हो या दूसरे किसी होर यूनिवर्सिटी में जाकर दाखला तुम उत्थे अपलाई करते हो भी मैं गुरु नानक इंस्टीट्यूट पासों कोर्सिस किया कि यू मानता दोगे, वो फिर अवैल्यूएट करते हैं जी। अवैल्यूएशन प्रोसैस जोड़ा है वह कोर्स की मटीरियल से करता है तो साढ़े को प्रोफेसर पढ़ाने वाले की विद्वता से करता। सो इस इंस्टीट्यूट के जिन्हें भी प्रोफेसर रखे हुए हैं घट तो घट पी एच डी डिग्री उन्हों को होनी लाजमी है, उस तो थले प्रोफेसर अपना नहीं जलेंगे। किड़े किड़े प्रसिद्ध विद्वान प्रोफेसर तुम अपनी यूनिवर्सिटी में अपॉइंट कर चुके हो? इस वे साढ़े को 17 प्रोफेसर अपॉइंट किए हुए हैं जी। जब मैं उन्होंने लिस्ट में देखदा तो सब तो टॉप से आते हैं डॉक्टर गुरनाम सिंह जी, जिन्हों आम दुनिया जानती है गुरमत संगीत के अंदर, गुरमत संगीत का डिप्लोमा करवाते हैं। डॉक्टर अमृतपाल कौर जी पंजाबी यूनिवर्सिटी के एकेडमिक डीन रह चुके हैं, अजक वो साढ़े एकेडमिक एडवाइजर्स ने। तो डॉक्टर बलजीत सिंह जी कैनेडा वसदे, लोग आम जानते होंगे, सैस्कटून यूनिवर्सिटी के वाइस प्रेजिडेंट ने। तो खोज खेत्र के अंदर सब तो उच्ची पदवी तो मैं कह सकता, ईवन फाइजर टीके वगैरह रिसर्च के खोज के उन्होंने हिस्सा है। तो दुनिया भर दी 22-23 यूनिवर्सिटियों के अपना पढ़ा जाते हैं। सो आई थिंक सिख उस काबिल ने। साढ़े पास हार्वर्ड तो हरप्रीत सिंह जी ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी पढ़ाते हैं, वो भी साढ़े नाल जुड़े हुए हैं। न्यूयॉर्क की यूनिवर्सिटियों से जुड़े हुए हैं, कैलगरी यूनिवर्सिटी तो डॉक्टर गरेवाल जी जुड़े हुए हैं। होर प्रसिद्ध प्रोफेसर साढ़े को डॉक्टर रीटा कौर तमोना यूनिवर्सिटी ऑफ विक्टोरिया तो, डॉक्टर शरणजीत कौर एबसफोर्ड की यूनिवर्सिटी तो पढ़ाते हैं। सो तकरीबन 17-18 प्रोफेसर जोड़े असं ऑलरेडी हायर कर चुके हैं, साढ़े नाल वक्रे वक्रे कोर्सिस पढ़ाते हैं। ये जरूरी नहीं भी असं सिख प्रोफेसर ही लेने, गैर सिख में भी लेने जे उस कोर्स की उमारता प्रोफेसर रखता। फॉर एग्जाम्पल साढ़ा एक कोर्स जोड़ा पढ़ाया गई वो कीनिया की जंपल प्रोफेसर है, पर काबल प्रोफेसर उन्हें पीस एंड वार के उत्ते कोर्स साढ़ा तैयार हो उन्हें किया, पर कोर्स बिजनेस कम्यूनीकेशन का भी पढ़ाया गई। सो असी उन्होंने भी ऑलरेडी हायर किया हुआ। आई टी के कोर्स साढ़े तैयार हो रहे हैं, आई टी वास्ते साढ़े को 5 प्रोफेसर ऑलरेडी लाइनअप किए हुए हैं जी पढ़ाने वास्ते। हूँ कितने विद्यार्थी थोड़े को इस वे दखला ले चुके? इस वे विद्यार्थियों की संख्या घट है क्योंकि असं अजे बिल थोड़ा ही शुरू किया, सब 100 तो थले आ, पर सानू उम्मीद है कि अगले कोर्सिस के संख्या बढ़ जाएगी क्योंकि अजे तक असं बहुत ही प्रमोशन भी नहीं की। तुम अंदाजा लाओ 16 महीनों के अंदर अंदर जिस मुकाम पर असं पहुंचे हाँ, कोई बिरली संस्था ही इन्नी छेती इस लैवल पर पहुँच सकी है। गुरु नानक साहब की कृपा जिन्होंने अपने बख्शिश के द्वारा इस लैवल से सू लैके गए हैं। एक समेस्टर असी फिनिश हो जो तो 4 कोर्स चलाए सन, हूँ अगला समेस्टर साढ़े इस बच्चे अज हूँ 8 कोर्स चलते हैं जी। अजकल कि कोर्स तुम विद्यार्थियों अपने इंस्टीट्यूट पढ़ा रहे हो? सिख स्टडीज़ का डिप्लोमे 7 कोर्सिस है जी, 7 में एक विद्यार्थी 5 कोर्स करने पैदे ने। उन्होंने 5 कोर्सिस के जो सब तो पहला कोर्स असं सिखी प्रथाएं पढ़ाते हैं, इंट्रोडक्शन टू सिखी जी प्रोफेसर परमजीत कौर जी आनंदपुर साहब तो पढ़ाते हैं। तो दूसरा कोर्स जोड़ा वो है सिख रिलीजन बारे, धर्म बारे, थ्यूरीज ऑफ रिलीजन एंड क्रिटिकलिटी ऑफ रिलीजन। य थोड़ा वक्रा कोर्स है, कनेडियन ढांचे के अंदर कनेडियन तरीके तैयार किया हुआ कोर्सिस है। एक कंपैरेटिव रिलीजन की स्टडीज़ नहीं, इनफैक्ट वो तो एक स्टैप अगे लैके जाने, ये 3rd ईयर लैवल का कोर्स है। वैसे भावें असं पहले साल के ही पढ़ाने, ये कोर्स साढ़े प्रोफेसर ग्रेवाल कैलगरी यूनिवर्सिटी पढ़ाते हैं, उतों उन्होंने एक कोर्स डिजाइन किया हुआ। 3 पंजाबी के कोर्सिस चलते हैं, इंट्रोडक्शन टू पंजाबी, नैक्सट जोड़ा है वो पंजाबी का कोर्स, जोड़े खास करके बच्चे बोल सकते हैं पर लिख पढ़ नहीं सकते, कोर्स स्पैशली असं उन्होंने वास्ते भी डिजाइन किया हुआ। इंटरमीडिएट पंजाबी ते एडवांस्ड पंजाबी। बहुत अच्छा। साड़ी एडवांस पंजाबी दे विच बच्चा पंजाबी दी अखबार लैके पढ़ सकता तो उन्होंने ट्रांसलेशन कर सकता इंग्लिश दे विच। सो उस लैवल ते असीं उस बच्चे नूं लैके जाने हां। एक कोर्स जिहड़ा बहुत ही यूनीक है, किसी भी यूनिवर्सिटी दुनिया दे विच नहीं पढ़ाया जाता, वो कोर्स है सिख ईथोस ते सोशल जस्टिस इन कैनेडा। वो कनेडा की डॉक्टर रीटा कौर ने डिजाइन किया, डॉक्टर शरणजीत कौर पढ़ाते हैं उस कोर्स में, क्योंकि उन्होंने सेहत नहीं सी ठीक, कोर्स उन्हें डिजाइन किया। और बहुत ही उमदा कोर्स है, जिहड़े खास करके पंजाब तो बाहर होरना देशों तो कोर्स जो बच्चे लेंदे ने इस कोर्स में बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं जी। तुसीं बच्चे एनरोल कर रहे हो, बेसिक क्वालिफिकेशन उन्होंने की लै रहे हो? घट तो घट प्लस 2 होना चाहिए जी, पंजाब तो बच्चा अपने दाखला लेंदा जी, तो क्वालिफिकेशन प्लस 2 होनी चाहिए है, तो इंग्लिश उन्होंने आनी चाहिए है,
आईलैट्स से कम से कम असं 6 पॉइंट वो होने चाहिए हैं। जेकर कोई बच्चा पंजाब तो या होर देश तो आया हुआ जो इंग्लिश ना बोलने वाले देश ने वो साढ़े दाखला लेंदा तो अपने आईलैट्स वगैरह नहीं की हुई साढ़े कॉलेज ने उत्थे असं उन्होंने को असैसमेंट करवा लें जी तकरीबन $50 असैसमेंट हो जाती है। वेरी गुड। तो अजकल तुम पंजाब आए हो तो इस इंस्टीट्यूट तो जो तीन पंजाब के सिखा खास करके पंजाबियों दसिया तो तुहानू किस तरह का हुंगारा मिले? हर बच्चे जब पुछते हैं वो दौड़ना चाहता कैनेडा जाने वास्ते, कैनेडा की खिच पता नहीं इन्नी क्यों है क्योंकि प्लस टू करके जब तुम कैनेडा जाने हो। मैं हमेशा ही जिन्हें भी यूनिवर्सिटियां या कॉलेजों में इतने मैंने बोलने का मौका मिलया मैं बच्चों को कहने की कोशिश करदा आओ जरूर वो देश में थोड़ी लोड़ है क्योंकि वो देश दे विच काफ़ी जॉबा निकल दिया ने और थोड़े वास्ते अपरचुनिटीज़ है। पर जेकर तुम प्लस टू करके इतों जाने हो थोड़े वास्ते अपरचुनिटीज़ लो लैवल पर है। असी चाहते हैं कि सिख बच्चा बच्ची जे या पंजाबी बच्चा बच्ची या हिंदुस्तानी बच्चा बच्ची जो उत्थे जाता है एक चंगी नौकरी करे। सज्ञान सिंह जी दस रहे सन कि असी पंजाब जो आए तो बच्चों संपर्क में आए तो सानू ये देख के पता लग्या कि हर बच्चा कनेडा जाने लई उत्सुक है और प्लस टू तो बाद ही देश छड़ के विदेश जाना चाहता है। तो इसलिए बच्चों ठीक जानकारी देने उन्होंने पेरेंट्स को गाइड करने सज्ञान सिंह जी बड़ी महत्वपूर्ण सूचना दे रहे हैं। तुसी अगे दसन की कृपालता करो कि बच्चे प्लस टू तो बाद जान या ना जान या की करना चाहिए बच्चों को? मेरा सुझाव जो मेरा बच्चा हो सवाल आम पैदा हो जाए भाई तुम कनेडा की धरती वसद हो आप तो सू रोक रहे हो नहीं मैं रोक नहीं रहा मैं ये सुझाव दे रहा कि तुम आओ जरूर पर जो विद्या का जरा अदा चंगे लैवल से लैके आओगे घट तो घट थोड़े को अंडर ग्रैजुएट डिग्री हो किसी चंगी यूनिवर्सिटी के दाखला लैके पोस्ट ग्रैजुएशन वास्ते जाओ ता जो तुम चंगी नौकरियां तो करो क्योंकि जे प्लस टू करके तुम उस देश में आ जाने हो ठीक है एक 1.5 साल 2 साल का डिप्लोमा करके 2-3-4 साल फिर तुम इंतजार करते हो थोड़ी PR लैन वास्ते जिहड़ियां तकलीफां विच बच्चा इस वेले कैनेडा की धरती के उत्ते गुजर रहा वह तरसयोग मैं दस सकदा इन्ने इन्ने सुहावने समय नहीं है बच्चे ठीक है तुहानू मापियां नू करजां विच पा के तुर जांदे ने और नहीं दस पाउंदे बाद दे विच जाके वी किहड़ियां तकलीफां उह झेलदे ने उत्थे मैं असीं देखदे हां उत्थे उस देश दे अंदर और असीं उस चीज़ नूं समझदे हां साडा अदारा एस्टैबलिश करन दा कारण ही इह सी दरदी साहब कि असीं एक गैर मुनाफा इहो जिहा अदारा पैदा कर सकीए जिथे इंटरनेशनल बच्चे जे आण साडे कोल किसी भी देश तो आण किसी भी देश तो घट खर्चे ते आण ता जो वो अफोर्ड कर सकन। मेरा सुझाव हमेशा बच्चों होया करता तुसी कोर्सेस लैने ने ऑनलाइन कोर्सेस लाओ इतने बैठे हुए घर तो बैठे घर घर अपने बेडरूम बैठे तुसी साडे जूम के उत्ते साडे प्रोफेसर पढ़ाते हैं लाइव पढ़ाते हैं असं रिकॉर्ड करके अपने लैसनस नहीं पाते टैलीविजन अपने वैबसाइट के उत्ते जो तुसी बाद स्टडी कर नहीं साडा प्रोफेसर लाइव हुंदा 3 घंटे की क्लास हुंदी 3 घंटे थोड़े नाल इंटरैक्ट करता और नाल तुसी देखोगे कि पंजाब दे टीचिंग का मैथड वखरा आ और साडा कनेडा दे विच टी कोर्सेज पढ़ाने का मैथड बहुत वखरा है। असी स्टूडेंट नू पूरी फ्रीडम दें कि उस सोचन शक्ति में वाधा करते हैं ता जो आप सोचिए रादर दैन सिर्फ पढ़ के नहीं भी सानू दस सके असी पार्टीसपेशन बहुत करवाने हर बच्चा ना एक्टिवली पार्टीसपेट करता क्लास के बड़ी जरूरी समय की लोड़ है कि साढ़े बच्चे गुमराह हो गए प्लस टू तो बाद बार जाके रुलते हैं खास करके लड़कियों का बहुत शोषण भी होता है तो जिस तरह सज्ञान सिंह जी ने दसिया कि बड़ी बच्चों की तरसयोग हालत होती है जो पेरेंट्स भी बयान करने तो झिझकते हैं तो इसलिए उत्थे जाने तो पहला बच्चों ग्रैजुएशन इत्थों करके जानी चाहिए है और जिस तरह गुरु नानक इंस्टीट्यूट ऑफ ग्लोबल स्टडीज़ बच्चों अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि तुम अपने घर में बैठ के ऑनलाइन कोर्सिज़ करो इन्हों का तुहानू उत्थे भी बेनीफिट होएगा। तो ये जो तुम कोर्सिज शुरू किए ने इन का फीस स्ट्रक्चर या उस बारे कुछ दसन की कृपालता करोगे? जेडे कोर्स साढ़े 13 हफ्तों के कोर्स ने जी उन्होंने फीस स्ट्रक्चर सिर्फ $550 है। मैं नहीं सारे आप रिसर्च करते हो तुम मैं उदाहरण ही दे सकता साड़ी जड़िया टॉप यूनिवर्सिटियां ने उन्होंने साल का खर्चा तकरीबन $43,000 to $45,000 है तो असी जो छोटे कोर्स साढ़े कल कल कोर्स के $550 के नाल दें जे बिजनेस का कोर्स दर्दी साहब एक साढ़े को बहुत ही उमदा कोर्स है डिजाइन किया हुआ जो किसी भी यूनिवर्सिटी में उस पक्ष तो नहीं जो पढ़ाया जाता ईवन कनेडियन यूनिवर्सिटिया के असी फ्रंटलाइन मैनेजमेंट कहने अच्छा फ्रंटलाइन मैनेजमेंट कोर्स एक योजा कोर्स है जिथे बच्चा सीखता है कि मैं काम किसी के को किस तरह लैना
जे किसी नूं मैं हायर करना अपनी कंपनी दे विच कहता मैं उहदी उह क्राइटेरिया की है, जे किसी की कोई शिकायत आउंदी मैं शिकायतों नूं किस तरह हैंडल करना, किसी कारपोरेशन की चाहे अपनी पब्लिशिंग कंपनी ला लो जां कोई फैक्टरी ला लो जां ईवन रेस्टोरेंट विच भी काम तुसीं चलाउणा करवाउणा हैगा, फिर तुसीं उहनां दी प्रोडक्टिविटी किस तरह वधा सकदे हो, किस तरह फायदा कर सकते हो मालकां दा, वह चीज़ा जिहड़ियां ने वह उस कोर्सिस दे विच बहुत डिटेल दे नाल रोल प्ले करके सिखाईआं जांदीआं। असीं MBA भी कर लईए सानूं वह प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं जे मिलदी, क्योंकि मेरी अपनी बैकग्राउंड बिजनेस की बैकग्राउंड, मैं बिजनेस के कोर्सेज पढ़ाए हुए हैं उत्थे कॉलेज दे विच, मैं उन चीज़ों अंडरसटैंड करदा उस लैवल दे उत्ते, मैं कहण दी हमेशा कोशिश करदा। यह कोर्स जिहड़ा साडा बिजनेस वाला कोर्स है, यह भी बहुत अट्रैक्शन पा कर रहा पंजाब के स्टूडेंटा या होर देशों के स्टूडेंट्स नूं। साडे कोल इस वेले कुछ प्रोफेसर ने फ्रंटलाइन मैनेजमेंट का कोर्स साडे कोल कर रहे हैं, मैं कई बार पूछ रहा यह कोर्स मतलब लगभग हर एक स्टूडेंट के काम का कोर्स है, हर स्टूडेंट के काम का, क्योंकि तुसीं जे जाना भी है प्लस टू करके भी उत्थे जाना उहदे वास्ते भी यह काम का कोर्स है, क्योंकि उत्थे रहण वास्ते दादी साहब जां दो साल का तुसीं डिप्लोमा कर लैंदे हो, बच्चे नूं नौक जिहड़ी वर्क परमिट मिलती है सुपरवाइजर की मिलती है, भी वह सुपरवाइजर बने और सुपरवाइजर का तजर्बा उसको कोई नहीं होंदा, तो इंपलॉयर जिहड़ा फिर उन्हें सुपरवाइजर लावेगा किस तरह, उन्हें एक थले लो लैवल की नौकरी देगा, सुपरवाइजर ठीक है उन्हें दिखा देगा कागजा के बच्चे कि लोग करवाते हैं झूठ बुलवाते हैं कई बार, पर तनखा जी है घट तो घट तनखा साढ़े $16 है जिस सूबे में मैं वसदा, तो उन्होंने चाहिए है $24 सरकार की पॉलिसी में $24 की नौकरी करता हो घंटे च, पर $24 कमाने वास्ते फिर वो अपने $24 पूरे करने वास्ते डेढ़ा या दूना काम करके देंदे ने अपने मालकों अपने पूरा करने वास्ते। अंदाजा लाओ भी क्यों लोड़ है, क्यों नहीं, जे योजे कोर्सिस किए हुए हो $24 की $30-35 की नौकरी शुरू होगा। बहुत अच्छा, ये फ्रंटलाइन मैनेजमेंट जो इन्होंने कोर्स शुरू किया है ये तो तुम इतने इंडिया च बैठे हुए अपने घर कर सकते हो बिल्कुल, और $550 कर सकते हो, एक कितनी ड्यूरेशन का कोर्स है? जिहड़ा बिजनेस का कोर्सिस है जी वो थोड़ा महंगा, क्योंकि वो 50 घंटे का कोर्सिस है, असं 5 घंटे की क्लास लाने सनिचरवा इस वेल क्लासा चलदिया ने, तो 10 हफ्तों में उन्होंने कंप्लीट करते हैं, तो जे असं उतू अद्धा करते फिर 20 हफ्तों में होगा वो कोर्स, असी महंगा थोड़ा इस करके रखे क्योंकि कनेडा के जोड़े इंडस्ट्री है वो कोर्स में अपने इंपलॉइज घलती है लैन वास्ते, तो असं भी कनेडा के हिसाब ना फीस ज़्यादा है $1200 रखी हुई है, पर जेकर कोई विद्यार्थी समझता मैं अफोर्ड नहीं कर पाँगा, साढ़े को स्कॉलरशिप्स के साधन ने बखरे बखरे कोर्सिस के, साडे वैबसाइट पर जाए अपना स्कॉलरशिप लिए एप्लीकेशन दे भी मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। बहुत अच्छा, हाँ जी, क्योंकि इस वेले साढ़े को 60% स्टूडेंट्स ने जिहड़े स्कॉलरशिप पर पढ़ रहे हैं। वेरी गुड, ये मतलब कि गरीब लोड़वंद बच्चे बड़े आराम नाल तुहाडा कोर्स कर सकदे। बिल्कुल जी बिल्कुल, वो कोर्स हिंदुस्तान में भी उन्होंने काम आता है, जिथे मर्जी दुनिया चले जान, जिथे सिर्फ कनेडा भी नहीं बाकी दुनिया भी काम आता है, जिथे इतने इतने कारोबार शुरू करने वास्ते चलाने वास्ते इतने तुहाडे काम आएगा कोर्स। हाँ, बड़ी भले वाली काम करने वाली संस्था गुरु नानक इंस्टीट्यूट है जी, लोगों को समय का हानि बनाने वास्ते और मार्केट के कंपेटेबल बनाने वास्ते इन्ना वधिया और सस्ता कोर्स दे रही है। साडे दर्शकों ये सारी इनफॉर्मेशन लैके खुशी हो रही होगी कि सागयान सिंह पंजाबियों और खास करके सिख बच्चों कितना वधिया अवसर दे रहे हैं कि वह घर बैठे ही ये सारे कोर्स करन और इतों ग्रैजुएशन करके जो उत्थे जान तो उत्थे तुसी उन्हां दी की मदद करोगे? देखो जिहड़ा बच्चा साडा इतों ग्रैजुएट हो के जे परमानेंट रेजिडेंस वास्ते अप्लाई करके जाता तो उन्होंने मुश्किल आनी कोई नहीं, क्योंकि वह जावे क्यों PR पक्का पॉइंट सिस्टम पर जाए जो उन्हें साढ़े को या कोर्सिस किए हुए हैं, क्योंकि एप्लीकेशन हमेशा सवाल पैदा होंगे वे कि किसी कनेडियन इंस्टीट्यूट कोई कोर्सिस किए हुए हैं, जो तुम कहने हाँ किए हुए तो वह सहारा उन्होंने मिलता जे जाने वास्ते। यही कारण मैं बार बार जोर लाना भी तुम उत्थे जाके करना ऑनलाइन करो, ऑनलाइन करके सीधा अप्लाई करो, तुम जॉबा उत्थे निकलदियां ने उस देश में तुहाडे कामयां दी लोड़ है, वक्रे वक्रे लैवल ते कामयां दी लोड़ है, तुसी जॉबा लिए अप्लाई करोगे तो तुसी सीधा अप्लाई करके जो तुहानू ऑलरेडी काम मिलिया होएगा उन्हें होर सारे की लोड़ ही नहीं पैनी। इस वेले जिहड़ियां मुश्किलां मैं देख रहा बच्चों जिहड़े उत्थे जांदे ने, जे गुरद्वारे अपने इन्ने ना होण मैं समझदा वी अद्धे बच्चे भुखे रहण, क्योंकि गुरद्वारे के अंदर मैं लिस्टा बनिया हुई देखदा हज़ारां की गिणती दे विच रजिस्टर हुंदा स्टूडेंट्स जाके तां जो वह अपना हफ्तावारी राशन लै सके। की असीं इहो चाहते सी बहर असी राशन लईए गुरुद्वारे के कोलों तो अपना जीवन बसर करिए? नहीं, क्योंकि तो उधरों करजे के थले दे के तुसी मापियां नूं तुरे हो उत्थे जाके,
भी घंटे तुम कम करना है तो तुम मिलता चलो हूँ थोड़ी इजाजत कनेडा सरकार ने फुल टाइम 40 घंटे कर दी हुई सी थोड़ी देर वास्ते किन्नी देर वो रही है मैं नहीं कह सकता वो बारे पर यह जी साधन ने ना उन्होंने प्रॉपर फायदा लैन वास्ते मैं बार बार फिर उत्थे जोर लाना मदद तो देखो साढ़े कोई बच्चा आंदा है मदद वास्ते साडा फर्ज ही बनता सिख होंदे हुए असीं उहदी मदद करिए तो साढ़े दर्शकों बहुत महत्वपूर्ण जानकारी मिल रही है तो ज्ञान सिंह जी पूछांगा कि साढ़े दर्शक अगर चाहन कि गुरु नानक इंस्टीट्यूट ऑफ ग्लोबल स्टडीज़ बारे होर जानकारी वो वैबसाइट तो या किहड़े प्लेटफॉर्म तो वो लै सकते हैं सो दैट के बच्चों नूं प्रॉपर उत्थों ये जिहड़े इन्हां दे कोर्सिज़ ने उन्हां दा भी लाभ मिल सके अते बच्चे उत्थों जाण तो पहलां इत्थों पूरी तरह तैयारी करके जा सकन तां जो उत्थे जाके उन्हां नूं परेशान ना होना पवे। देखो जी अपनी वैबसाइट है गुरु नानक इंस्टीट्यूट .ca तुसीं एक बार फिर मैं रिपीट कर देना गुरु नानक इंस्टीट्यूट .ca ते तुसीं जाओ उत्थे तुहानूं पूरी जानकारी मिलती है रजिस्ट्रेशन की फीस स्ट्रक्चर की आ पॉलिसीज़ की ने एक चीज़ मैं फिर जो लाना मैनूं कोई फर्क नहीं पैंदा किहड़ी इंस्टीट्यूट विच तुसीं दाखला लैंदे हो जिहदे विच भी लैंदे हो उहदियां पॉलिसियां जरूर चैक करो खास करके स्टूडेंट वास्ते उत्थे दी सरकार दी रिक्वायरमेंट है भी इन पॉलिसियां तुहाडियां होनियां चाहीदियां ने अपना फी रीफंड सिस्टम देखो उहदी इंस्टीट्यूट दी चैक करो कि वाकई वो सर्टिफाइड इंस्टीट्यूट है जे है तो तुसीं जिहड़ा कॉन्ट्रैक्ट साइन करदे हो क्योंकि उहदी रिक्वायरमेंट है उत्थे तुहाडे कोलों कॉन्ट्रैक्ट साइन कराउण दी मैं कई बार हैरान हो जाना बच्चों नूं जब पुछया जांदा भी मैं कहां भी तुसीं कॉन्ट्रैक्ट जां साइन कीता सी किदां कीता सी की उहदी पढ़िया ही कोई नहीं सानूं पता नहीं कॉन्ट्रैक्ट साइन भी कीता सी ये नहीं पता जे क्योंकि असीं बच्चे दे कोलों कल्ले कल्ले पेज दे उत्ते साइन कराने आ भी हर पेज इनिशियल कर पढ़ नाल पॉलिसियां अटैच करते हैं भावें साड़ी वैबसाइट पर दित्तियां हुई भी ने भी आह पॉलिसियां तैनूं पढ़नियां बहुत लाजमी तेरे फी का रीफंड जे तू क्लास मिस करना किनिया तू वध तो वध क्लासां मिस कर सकदा साडे कोल स्कोर असीं 90% चाहुंदे भी हर स्टूडेंट 90% घट तो घट क्लासां अटेंड करे जे 3 क्लासां मिस कर जांदा साडियां असीं ऑटोमैटिकली उहनूं कहिंदे भी तू क्लास कंटिन्यू नहीं कर सकदा। सो मैं सज्ञान सिंह जी का धन्यवाद करदा हाँ कि उन्होंने एक बड़ा नोबल काज लैके गुरु नानक इंस्टीट्यूट ऑफ ग्लोबल स्टडीज़ एस्टैबलिश किया है जिसने अपनी वर्किंग भी शुरू कर दी है और पहली स्टेज पर ऑनलाइन कोर्सिज शुरू किए हैं अगली स्टेज विच ये इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी का बहुत जल्दी रूप धारण कर जाएगा। साढ़े दर्शकों में जोड़े भी होर इस इंस्टीट्यूट बारे जानकारी लेना चाहते हैं वो इन्हों की वैबसाइट उ जाके सारी इनफॉर्मेशन लै सकते हैं। मैं आस करता हाँ कि अज की जो जानकारी इन्होंने साडे दर्शकों नूं दित्ती है उसका बहुत लाभ होगा अते असी चढ़दी कला टाइम टीवी इस इंस्टीट्यूट नाल मिल के अपने पंजाब दे लोकां दी देश दे लोकां दी हिंदुस्तान दे विद्यार्थियों की जे सेवा कर सकी तां असीं भी अपने चंगे भाग समझांगे। मैं संधु साहब का बहुत धन्यवाद करता हाँ कि उन्होंने एक बहुत वधिया काम करके साडे बच्चों की सेवा लई ये इंस्टीट्यूट साढ़े पंजाबियों नूं अर्पित किया है बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अखीर में एक बार फिर कहना चाहना विद्या के हो जा धन है ना कोई खो सकता तो ना कोई चुरा सकता दोस्तों हमेशा याद रखो हमेशा विद्या बद तो बद प्राप्त करो। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।